अहंकार बोलता है मैं काफी हूँ, अनुशासन कहता है अभी और बनना है। अहंकार तुम्हें ताली के पीछे दौड़ाता है और अनुशासन तुम्हें लक्ष्य तक पहुंचाता है। जिस दिन तुम सीखना बंद कर देते हो उसी दिन अहंकार जीत जाता है। और याद रखना, अहंकार ऊंचा बोलता है लेकिन अनुशासन चुपचाप इतिहास बनाता है। सफल लोग दिखावा नहीं करते, वे रोज खुद से लड़ते हैं। वे जानते हैं जो खुद पर कंट्रोल कर लेता है उसे किसी पर साबित करने की जरूरत नहीं होती। अहंकार तुम्हें भीड़ में मशहूर बनाता है, अनुशासन तुम्हें भीड़ से ऊपर उठाता है। अगर सच में आगे बढ़ना है तो आवाज कम करो, काम ज्यादा करो, क्योंकि शोर करने वाले याद नहीं रहते, निशान छोड़ने वाले रहते हैं। अहंकार छोड़ो, अनुशासन अपनाओ, यही असली ताकत है।